राजगंज पुलिस ने 154 बोतल प्रतिबंधित कफ सिरप के साथ एक युवक को गिरफ्तार किया है। आरोपी का नाम 24 वर्षीय अब्दुल करीम है। वो सन्यासी काटा ग्राम पंचायत अंतर्गत डांगापाड़ा इलाके का रहने वाला है। बताया गया है कि गुप्त सूत्रों से मिली जानकारी के आधार पर सोमवार शाम को राजगंज पुलिस ने सन्यासी काटा ग्राम पंचायत अंतर्गत भुदुगत चाय बागान संलग्न इलाके में बिना नंबर प्लेट के एक बाइक सवार को रोका। तलाशी के दौरान बाइक सवार के पास से 154 बोतल प्रतिबंधित कफ सिरप बरामद की गई, जिसके बाद उसे गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस के अनुसार युवक तस्करी के लिए कफ सिरप ले जा रहा था। आज आरोपी को जलपाईगुड़ी जिला अदालत में पेश किया गया है। पुलिस पूरी घटना की जांच कर रही है।